Class student, first of all the students take pledge with me. I, Mandeep Kaur, commit to be vigilant and bear in mind at all times the risk to myself and my colleagues from COVID-19. I promise to take all necessary precautions that prevent the spread of this deadly virus. I promise to follow and encourage others to follow the key COVID appropriate behaviors, to always wear a mask, face cover especially when in public places, to maintain a minimum distance of 6 feet from others, to wash my hands frequently and thoroughly with soap and water. Together we will win the fight against COVID-19. Dear student, open your grammar book, Grammar with a Smile. Move to vocabulary chapter number 4, that is sound of animals. मीन्स एनिमल्स के साउंड हैं वो मैंने आपको लास्ट असाइनमेंट में रीड करवाए हैं. लाइक वर्ड्स की साउंड क्या होती हैं? चर्प, कैमल्स ग्रॉन्ट, काउज मूव, डॉग्स बार्क्स, फ्रॉग्स क्रॉक, जिराफ्स ब्लीड, हेन्स कैकल, हॉर्सेस नी, लायंस roar, monkeys gibber, owls hoot, rabbits squeak, snake hiss, tigers growl, bees buzz, cats meow, ducks quack, parrots talk, peacocks scream, rats squeak, pigeons coo, wolves owl, sheep bleat, goats bleat, elephant trumped, grasshopper chirp, flies hum, chickens cackle. ये मैंने आपको लास्ट असाइनमेंट में कवर किए हैं. आज हमने इनकी मैचिंग करनी है. यहाँ पे आपको नेक्स्ट पेज पे एक्टिविटी दी गई है. मैच दीज एनिमल्स दैट दे मेक. मीन्स एनिमल्स कौन सी आवाज़ निकालते हैं, कौन से एनिमल की कौन सी आवाज़ होती है. ठीक है, ये क्या है? सबसे पहले हम वो वाले करते हैं जो हमें अच्छे से आते हैं. लाइक आउल. आउल का साउंड क्या होता है? हूट, हूट. पीकॉक स्क्रीम, स्क्रीम्स. ओके. एलिफेंट ट्रम्प्ड. काओ मूव्स. फ्रॉग, फ्रॉग्स का क्या होता है? क्रॉक. ओके. ये क्या है? कैमल. कैमल का क्या होता है? ग्रंट्स. डॉग बार्क्स. अब देखिए ये क्या है? पिजन. पिजन का क्या होता है साउंड? कूज. शीप ब्लीड्स, फॉक्स हाउल्स. तो आपने ये मैचिंग करनी है आपके ने बुक के ऊपर. अब कुछ इनमें से, ये तो बहुत सारे हैं लर्न करने के लिए, तो आपने इनमें से कुछ लर्न करने हैं जो अपनी नोटबुक के ऊपर करने हैं. ये ठीक है. लेट्स स्टार्ट विद देम. इजी से मैंने आपको नोटबुक के ऊपर करवाने हैं. लाइक काउज. काउज का क्या होता है? मूव. लायंस रोर, आउल्स हूट, कैट्स म्यू, गॉट्स ब्लीड, स्नेक हिस, एलिफेंट्स ट्रम्प्ड, डक्स क्विक, शीप्स ब्लीट. शीप्स की और गॉट्स की दोनों साउंड सेम होती हैं, ब्लीट. डॉग्स का साउंड क्या है? बार्क. हेन्स का कैकल. हॉर्सेस का नी. ये आपको बुक के ऊपर भी है, लेकिन ये आपने अपनी फेयर नोटबुक के ऊपर करनी है जो इंग्लिश ग्रामर की है. 12 मैंने आपको करवाई हैं.
ये 12 आपने अपनी फेयर नोटबुक के ऊपर करने और ऐसे ही चार्ट बनाना है। पहले सीरियल नंबर, देन नेम ऑफ एनिमल्स एंड साउंड ऑफ एनिमल्स। ओके बच्चे, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।